दोस्तों, क्या आप जानते हो छींक और जम्हाई के वक्त हमें क्या करना चाहिए? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह छींक को पसंद करता है और जम्हाई को नापसंद करता है। जब कोई छींकता है और अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो सुनने वाले हर मुसलमान को यरहमुकल्लाह कहना चाहिए। ये हमारी सुन्नत है। और जब किसी को जम्हाई आए तो उसे चाहिए कि वो अपनी पूरी ताकत से उसे रोके और आह आह जैसी आवाज न निकाले, क्योंकि ये आवाज शैतान की तरफ से होती है और शैतान इसी पर हंसता है। तो अगली बार जब छींक या जम्हाई आए, सुन्नत के मुताबिक सही तरीका अपनाइए और अपने ईमान को मजबूत बनाइए। और दोस्तों, अगर आपको ऐसी ही फायदेमंद इस्लामिक मालूमात चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि हर नई जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंचे।